हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। क्या आपके फ़ोन में भी आवाज़ नहीं आ रही है? अगर आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम है कि आपके पास किसी का फ़ोन आ रहा है या कुछ आ रहा है, आप सॉन्ग प्ले कर रहे हैं, आपको आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप एकदम बढ़िया वीडियो पे आए हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि वीडियो को लास्ट तक देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और अगर चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब प्लीज़ कर दीजिएगा। तो हम बिना कोई टाइम ख़राब किए हुए हम वीडियो को चालू करते हैं। सबसे पहले गाइज़ आपको क्या कर लेना है कि आपको अपने फ़ोन की सेटिंग ऑन कर लेनी है। जैसे ही गाइज़ अपनी आप फ़ोन की सेटिंग ऑन करेंगे, कुछ ऐसा इंटरफ़ेस आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ से आपको सिंपली देख लेना है साउंड एंड वाइब्रेशन कहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। अगर आप में साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन नहीं है तो आप सिंपली सर्च बार पे जाके साउंड जैसे ही सर्च करेंगे तुरंत ही आपके सामने ऑप्शन खुल के आ जाएंगे। तो मैं साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे जा रहा हूँ। जैसे ही आप साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे आपको देख लेना है कि यहाँ पे जितने भी वॉल्यूम है सब आपके एकदम फुल पे होने चाहिए। मैं यहाँ से अपने सारे वॉल्यूम एकदम फुल पे कर ले रहा हूँ। और गाइस, इसको करने के बाद आपको एक बार अपना फ़ोन चेक करना है फिर से कि आपके फ़ोन में अब साउंड आने लगा है या नहीं आ रहा है। अगर अभी भी आपके फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है तो अब आपको क्या करना है, सिंपली सर्च वाले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे क्या करना है, आप लिखेंगे डू नॉट डिस्टर्ब। डू नॉट डिस्टर्ब लिख के आपको सिंपली यहाँ पे सर्च कर देना है। तो गाइस, ये थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि ये सब ऑप्शन में रहता है, क्योंकि इसका ऑप्शन हमारे फ़ोन में नहीं रहता। जब हम सर्च करते हैं तभी ये हमारे फ़ोन में आता है। तो गाइस, जब तक ये सर्च हो रहा है तब तक आप लोग हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। सो गाइस, देखिए कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आ गया है। यहाँ पे लिखा है डू नॉट डिस्टर्ब, सिंपली उसी पे हमें क्लिक कर लेना है। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है गाइस कि यहाँ पे आपका ये ऑन नहीं होना चाहिए। देखिए हमारा ऑफ़ ही है। अगर आपका ऐसे ऑन है तो आपको दिक्कत हो सकती है, क्योंकि आपके पास जो भी कॉल वगैरह आएंगे कुछ भी आपको पता नहीं चलेगा। तो इसको हमेशा ऑफ़ ही करना है। और अब इसके बाद आपको देखना है कि आपका फ़ोन में आवाज़ आ रही है। आपके फ़ोन में अगर कोई कॉल करता है तो आपको पता चल रहा है या नहीं पता चल रहा है। अगर अब भी ये आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हुई है तो आपको क्या करना है, एक बार अपना फ़ोन रिस्टार्ट कर लेना है। क्योंकि गाइस, कभी कभी ऐसे फ़ोन में फंक्शन में ही दिक्कत हो जाती है। तो यहाँ से आप रिस्टार्ट करके फिर से ओपन करेंगे। अगर ये 3 बहुत ही इम्पोर्टेंट टिप्स है, यहाँ तक आने तक सबके फ़ोन में आवाज़ एकदम क्लियर आने लगती है। अगर आपका फ़ोन अभी भी आवाज़ अच्छे से नहीं दे रहा है तो आपको क्या करना है कि सिंपली जाके आपको किसी दुकान पे उसको एक बार दिखा लेना है। क्या पता उसके अंदर धूल मिट्टी वगैरह चली गई हो। तो गाइस, ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।